ये है दुनिया का सबसे खूबसूरत पक्षी। इसे राजहंस या फ्लेमिंगो भी कहा जाता है। इसके लंबे पैर और नारंगी व क्रीम कलर के रंग और उसकी ऊंची गर्दन उसकी खूबसूरती को और भी सुंदर बना देती है। विश्व में इसकी कई प्रजातियां पाई जाती हैं। राजहंस या फ्लेमिंगो 3 से 4 घंटे एक पैर पर खड़े रह सकते हैं और यह इसी मुद्रा में अपनी नींद को भी पूरी कर सकते हैं। इनकी लाल आंखें बहुत ही सुंदर व खतरनाक दिखाई देती हैं। ये ज्यादातर उथले पानी में देखे गए हैं। ऐसी ही और अमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब कर लें। गुड बाय।